भाजपा के कैबिनेट मंत्री के कार्यक्रम में फिरोजाबाद के जिला स्वास्थ्य अधिकारी सीएमओ डॉक्टर राम बदन राम को आई गहरी नींद। मंच पर भाषण में बोलते रहे मंत्री जयवीर सिंह और दूसरी तरफ खर्राटे भरते रहे सीएमओ। फिरोजाबाद के सीएमओ राम बदन राम का मंत्री के कार्यक्रम में मंच पर सोते का वीडियो तेजी से हुआ वायरल। फिरोजाबाद के टुंडला में नए उद्योग लगाने के भूमि पूजन में पहुंचे थे बीजेपी मंत्री जयवीर सिंह।